देखो बेबी देखो, मेला में क्या क्या आया है। मेला में एरोप्लेन है, हेलीकॉप्टर है, ऑटो है। ये क्या है? ये तो कितना अच्छा कार है। ये तो स्पोर्ट्स कार है। वाओ देखो देखो, ये तो छोटा छोटा सा कार। ये क्या है? ये तो स्पोर्ट्स बाइक है। वाओ ये कैसे चलता है? ये ऐसे चलता है। वाओ देखो देखो, एरोप्लेन कैसे चलता है। वाओ एरोप्लेन ने दूसरे ट्रक को टक्कर मार दी। ये देखो, ये कौन सा हेलीकॉप्टर है? ये तो फौजी वाला हेलीकॉप्टर है। वाह ये कैसे चलता है? गड़ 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 गड़। इसे चलो उड़ा के देखते हैं। गड़ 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 गड़। चलो इसे रख देते हैं। चलो बेबी चलो चलो आगे चलते हैं। आगे देखेंगे मेला में क्या है। चलो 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 चलो। ये क्या है? ये तो ढोलकपुर रेलवे स्टेशन है। यहाँ क्या है? यहाँ पर देखो कितना अच्छा ट्रेन चल रहा है बेबी। देखो बेबी देखो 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 कितना अच्छा ट्रेन चल रहा है। वाह ट्रेन कैसे चल रहा है? अरे ट्रेन तो उल्टा चल रहा है। ये कैसे उल्टा चल रहा है? ट्रेन का तो इंजन बीच में है, ट्रेन का डिब्बा पीछे। वो क्या है? वो तो स्टेशन है। अरे ये क्या हो गया ट्रेन को? ट्रेन तो रुक गया। ये क्या है? ये तो छोटा भीम है। छोटा भीम कैसे बाजा बजाता है? छोटा भीम ऐसे बाजा बजाता है। वाह ये क्या है स्टेशन में? ये क्या है पटरियों के बीच में? ये तो काऊ है। वाह ये तो कितना सुंदर काऊ है। ये क्या है? ये तो मुर्गा है। देखो देखो कितना सुंदर मुर्गा। वाह ये देखो, ये क्या है? ये तो बिल्ली है। म्याऊ। बिल्ली कैसे बोलती है बच्चों? म्याऊ। देखो बिल्ली कैसे बोलती है। ये क्या है स्टेशन में? ये तो कैमल है। चलो कैमल को रख देते हैं। अरे कैमल खड़े हो जाओ। चलो ये देखो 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 बच्चों, ट्रेन कैसे चल रहा है। वाह यहाँ पर डग गिरा गिरा हुआ है, उसे भी उठा दो। चलो ये क्या है? देखो कितना सुंदर स्टेशन ब्रिज बना है। इसमें क्या है? इसमें तो ट्रेन चल रहा है। वाह देखो बच्चों देखो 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 कितना सुंदर ट्रेन चल रहा है। वाह चलो बच्चों चलो आगे चलते हैं। बच्चों वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। चलो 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 चलो। अरे यहाँ पर कहाँ आ गए? देखो देखो देखो, यहाँ पर तो कितना सारा फ्लावर लगा हुआ है। वाह ये तो कितना सुंदर वाइट कलर का फ्लावर है। ये क्या है? ये तो पिंक कलर का फ्लावर पॉट है। वाह ये क्या है? यहाँ पर तो बहुत सारे गाड़ियाँ कैसे एक दूसरे के ऊपर में है। ये क्या हो गया? लगता है इनका एक्सीडेंट हो गया है। इसे ठीक करना पड़ेगा। चलो ये क्या है? ये तो बेबी के लिए चश्मा है। चलो इसे बेबी के लिए रख लेते हैं। चलो बेबी इसे अपने पास रख लो। चलो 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 चलो। वाह मेला में कितना सारा सामान है। ये क्या है? ये देखो डक के ऊपर में साइकिल। और ये क्या है? ये ऑटो रिक्शा चढ़ गया है, एक्सीडेंट हो गया लगता है। चलो चलो इन्हें सीधा करते हैं। चलो चलो चलो। देखो डक भी सीधा हो गई। वाह देखो सब कितने अच्छे लग रहे हैं बच्चों। देखो बच्चों देखो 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 देखो। ये चलो बेबी चलो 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 अब घर चलते हैं। चलो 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 चलो।